न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। आपको पता चल गया होगा मैं किसके बारे में ब्लॉग बना रहा हूँ। आपको पता चल गया हो तो पहले ही कमेंट कर देना, बाद में नहीं। मेरा ब्लॉग का पता चल गया होगा, मैं इसका ब्लॉग बनाना चाहता हूँ। आज बरसात आने वाली है, इसलिए मैं ब्लॉग तैयार कर लेता हूँ, क्योंकि कल बने ना बने, कल रहे ना रहे, ये किसी को पता है। ये कभी भी उठा लेता है, हमारे को तो पता तो नहीं है। इसलिए मैं आज ब्लॉग बना देता हूँ, क्योंकि आज बरसात भी आने का मौसम है। ये देखो, ये बता तो रही है मैं आऊँगी, अगर कब आएगी ये पता थोड़ा बता रही। ये भी बता देती तो अच्छा होता। वेलकम माई कांकड़ का नज़ारा। ये मेरा कांकड़ है और मेरा ये बिजनेस है, और मैं कांकड़ में बिजनेस में आया हूँ। अभी मैं बिजनेस कर रहा हूँ। मैं ये भी सोचता हूँ कि मैं भी यूट्यूबर बनूँ, पर क्या करूँ यार, मेरे को यूट्यूबर आप बनने नहीं देते और बनाते नहीं हो। जल्दी से बनाओ यूट्यूबर। 2026 में मैं यूट्यूबर पर टॉप लेवल पर आ जाऊँ तो आपको सबको खुशी होगी और मेरे को भी खुशी होगी। यार आप यूट्यूबर पे कैसे बनाते हो, मेरे को बनाते हो नहीं तो मैं बनूँगा कैसे। आपका प्यार और सपोर्ट करो, जल्दी से मैं यूट्यूबर बनूँ। मैं आपको क्या बोलते हैं, मैं आपको वादा देता हूँ कि आप लाइक करो और सब्सक्राइब करो। मैं आपका भाई ऊपर पहुँचूँगा, सबसे ऊपर लेवल पाऊँगा। मेरा मन करता है कि मैं एक दिन बड़ा हो गया मैं भी यूट्यूबर बन जाऊँगा, पर मेरे को यूट्यूबर बनने में सहमति आप करते नहीं हो, और मैं सहमति बिना यूट्यूबर कैसे बनता हूँ। आप करो सहमत, लाइक करो और कमेंट करो, और मैं आपका भाई यूट्यूबर बनूँगा तो आपका भी नाम रोशन करूँगा। यूट्यूबर पे वायरल नहीं हूँ यूट्यूब पे, तो मेरे लिए मेरे परिवार वाले बिजनेस रख रखा है। इनको चरा और बिजनेस कर बोलते हैं। 7 बजे और 1 बजे बाद मेरे स्कूल से मैं वापस घर आ जाता हूँ। बाद में मेरा ये मेरा बिजनेस सिस्टम है। यहाँ पे चराने बोलते हैं कि परिवार वाले बोलते हैं चरा के ला, इनको चरा के ला। मैं चराना आता हूँ यहाँ पे कांकड़ में, हमारे कांकड़ बोलते हैं इनको। है गाइस, मेरे गांव का नज़ारा। मेरे गांव में बरसात आने वाली है। अब मेरे भेड़ बकरी और मैं फसल अच्छी होगी तो मेरे फ़ायदा होगा, इसलिए बरसात भी मेरे फ़ायदा के लिए बरसात आने वाली है। वेलकम टू माई बरसात, मेरे गांव का नज़ारा और मेरी बरसात का नज़ारा। बरसात आए तो अच्छी बात है, हमारे भी फ़ायदा होगा कि हमारी भेड़ बकरी अच्छी रहेगी और हमारे खेत में फसल अच्छी होगी।